Sri Mohan Hirabai Hiralal, an avowed Gandhian, played the role of a selfless Sahyogi Mitra, an activist, a knowledgeable worker who propagates the concept of Gram Swaraj. Sri Mohan Hirabai Hiralal set up Vrikshamitra in 1984 in Garchiroli district of Maharashtra. Sri Mohan Hirabai Hiralal has helped the tribal villagers of Mendhalekha focus on women's participation, alcohol prohibition, forest conservation and rights, fight against corruption, cultural rights, youth empowerment, sustainability, equity and security. Village women, playing a major role in the Gram Sabha, have set up micro-enterprises and formed self-help groups since 1993. The youth have been gainfully engaged. The educated are actively involved in the development work of the community forest recourse and biodiversity management. Vocational skill training program in bamboo processing and product making is organized to train the youth. The villagers were enlightened on their traditional Nistar rights, forest produce rights for domestic consumption. Awareness resulted in confirmment of community forest rights to the villages Mendhalekha and Marda by the government in 2009 under the Forest Rights Act. In 2013, Mendhalekha village was declared a Gramdan village under Maharashtra Gramdan Act 1964. It is the first village in the country to become a Gramdan village after 35 years. Through collective, organized processes, corruption demands are resisted and funds due from the government are correctly assessed and taken. Each house in Mendhalekha village has a biogas unit along with sanitation facilities. Grain bank is set up to take care of crisis situations. The revolutionary slogan of Mendhalekha, "In Delhi and Mumbai, we have our government, but in village, we ourselves are government," exemplifies the spirit of the village and its people. Having become a model for reforms and collective action, Mendhalekha village is now showing the path to other surrounding villages with Sri Mohan Hirabai Hiralal as its architect. सम्माननीय मंच भाइयों और बहनों, गांधी जी के निकटतम सहयोगी जमनालाल जी बजाज के नाम से दिए जाने वाले पुरस्कार के लिए मुझे योग्य समझा, इसलिए चुनाव समिति एवं प्रतिष्ठान के हार्दिक आभार। दुनिया आज अन्याय, आतंकवाद, उत्पीड़न और शोषण से त्रस्त है। सत्ता के शिकंजे में उसकी सांस अवरुद्ध हो रही है, उसका दम घुट रहा है। युद्ध और शस्त्रास्त्रों के अभिशाप से वह पीड़ित है। विज्ञान, सत्ता, संपत्ति, स्वार्थ के हाथों बिक गया है। गांधी हमारे युग की इस विभिषिका से छूटने के मानव जाति के प्रयास के प्रतीक रूप थे। एक तरफ आर्थिक विकास की गति बढ़ रही है, कुछ और लोग अमीर हो रहे हैं, तो दूसरी ओर अमीर और गरीब के बीच की खाई एवं बेरोजगारी भी बढ़ रही है। तथाकथित विकास की अंधी दौड़ में प्राकृतिक संसाधनों की अमर्याद लूट हो रही है। जीवन ही संकट में पड़ गया है। इस संकट से बाहर आने के लिए दंड शक्ति या शस्त्र शक्ति नहीं तो लोक शक्ति, यह ही एकमात्र विकल्प बचा है। सर्वोदय की इच्छा रखने वाले समुदाय में ही लोक शक्ति का उद्गम संभव। भारतीय संविधान की मूल भावना के अनुसार हम इस देश के लोग ही देश है। इस देश के हर एक व्यक्ति की राजनीतिक सत्ता ही नहीं तो इज्जत भी जन्म से ही समान है। यह मानते हैं तो हमें बहुमत से निर्णय लेने का हिंसक रास्ता छोड़कर सर्वसहमति या सर्वानुमति से निर्णय लेने का अहिंसक रास्ता अपनाना होगा। इस दिशा में पहल कर दुनिया को इस युग संकट से बाहर निकालने का रास्ता मध्य भारत के गढ़चिरौली जिले में स्थित
मेंढा लेखा इस गांव समुदाय ने दिखाया है। गांव का निर्णय गांव की ग्राम सभा में सर्वसहमति से और हिंसा का मुकाबला अहिंसा से संभव है, यही इस गांव ने सिद्ध कर दिया है। 1987 से आज तक इस गांव के साथ सहयोगी मित्र की हैसियत से काम करते हुए मैंने इसे अनुभव किया है। एक गरीब आदिवासी मजदूर महिला भी अगर सहमत न हो तो उसके सहमति के लिए वे सच में रुकते हैं और ऐसा करने में ही सभी का हित है, वे अच्छी तरह समझ गए हैं। सवाल है कि हम इस देश के लोग यह कब समझेंगे। लोक शक्ति हर एक इंसान में बीज रूप में स्थित है। उसे प्रकट करने के लिए दो बुनियादी रचनाएं और एक नारा और उस पर अमल आवश्यक है। एक रचना है ग्राम सभा ग्रामीण क्षेत्र में और मोहल्ला सभा शहरी क्षेत्र में, जहां स्थानिक पास पास रहने वाला समुदाय अपने निर्णय सर्वसहमति से ही लेने का निर्णय सर्वसहमति से लेकर उस पर अमल करने वाली ऐसी बुनियादी राजनीतिक इकाई, जहां सभी सदस्य इकट्ठा बैठकर किसी प्रतिनिधि को अपनी सत्ता सौंपे बगैर अपने निर्णय खुद लेते हैं। दूसरी रचना महत्वपूर्ण है अध्ययन मंडल की, जो इस ग्राम सभा या मोहल्ला सभा को ताकत देती है। गांव या मोहल्ला के निर्णय यहां नहीं लेना है, इस स्पष्टता के साथ गठित जिन्हें अध्ययन में रुचि है ऐसे सदस्यों का अपना अध्ययन मंडल, जिसे किसी बाहरी व्यक्ति के साथ भी अध्ययन करने में कोई डर नहीं लगता। और एक नारा जो मेंढा ग्राम सभा ने सारी दुनिया के सामने रखा है वह है राज्य और केंद्र में हमारी सरकार, हमारे गांव मोहल्ले में हम ही सरकार। ये हमारी और हम ही के बीच का अंतर आप जरूर ध्यान में लेंगे। सभी के सहभाग से पारदर्शक तरीके से अपने निर्णय ज्ञान आधारित सर्वसहमति से लेने वाली ग्राम सभा या मोहल्ला सभा में ही ऐसी लोक शक्ति प्रकट होती है जिसे दुनिया की कोई शक्ति नहीं दबा सकती। आज जो सर्वसहमति से निर्णय लेकर अहिंसा के साथ कार्यरत है या भविष्य में ऐसा करने वाली है, ऐसी सभी ग्रामीण क्षेत्र की ग्राम सभाओं और शहरी क्षेत्र की मोहल्ला सभाओं को मेरा यह पुरस्कार विनम्रतापूर्वक समर्पित है। हमारा मंत्र जय जगत, हमारा तंत्र ग्राम या मोहल्ला स्वराज। धन्यवाद।